क्या आपको भी मेरी तरह अपनी रिंगटोन नहीं चेंज करनी आती कॉल की? चलो मैं सिखा देता हूँ। Oh my God! Wow! उससे पहले मेरी वीडियो को लाइक एंड फॉलो लाजमी से कर लेना। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो? आ जाओ मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं। पहले ओपन कर लेनी है, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है थोड़ा सा, यहाँ पे लिखा हुआ आएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इसको ओपन कर लेना है। अगर आपको सिम 1 की रिंगटोन चेंज करनी है या सिम 2 की रिंगटोन चेंज करनी है, इसके ऊपर क्लिक कर लेनी है। यहाँ पे आपके सामने सारी रिंगटोन शो हो जाएंगी और इसको ओके कर लेना। ओके।